हेलो दोस्तों, मैं आज आपके पास एक नया वीडियो लेके आया हूँ। ये वीडियो सिर्फ इसलिए बना रहा हूँ मैं कि 2020 सॉफ्टवेयर जो ऑटोडेस्क के वो अब आ गए हैं, तो उनको कैसे डाउनलोड करें और कैसे इंस्टॉल करें। तो मैंने सबसे पहले ऑटोडेस्क की साइट पे जाऊँगा। और यहाँ जाके मैं मेरे अकाउंट में साइन इन करूँगा। इंस्टॉलेशन के लिए मैंने ऑलरेडी ऑटोडेस्क की साइट पर जाके डाउनलोड मैनेजर के थ्रू ये सेटअप जो है डाउनलोड कर लिया है और अब मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। इसको इनिशियलाइज होने में कुछ टाइम लग सकता है। इनिशियलाइज होने के बाद में ये इसकी आएगी। आई एम गोइंग टू क्लिक दिस। क्लिक हियर। देन नेक्स्ट। इसमें मुझे सिर्फ जो लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी मुझे जो चाहिए वो मैं डालूंगा। यूएस मेट्रिक, यूएस इंपीरियल, यूनाइटेड किंगडम एंड साउथ एशिया। इंडिया इसमें ऑलरेडी होगा। Default content, I will go for US metric. And I say install. So now the installation starts. सबसे ज़्यादा टाइम जो लगने वाला है वो इसी पार्ट पे लगने वाला है। आई एम सेलेक्टिंग दिस। अभी मैं रीस्टार्ट नहीं कर रहा हूँ। मैंने उस समय रीस्टार्ट इसलिए नहीं किया था क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि पहले मेरे जो कीबोर्ड शॉर्टकट है जो 2019 तक मैं यूज़ कर रहा था उन कीबोर्ड शॉर्टकट्स को 20 तक के ले जाऊँ। तो मैं 2019 पैकेज चालू करूँगा और अब मैं यहाँ से जो मेरे कीबोर्ड शॉर्टकट्स हैं उसको एक्सपोर्ट करूँगा।
यहाँ मैं जाऊँगा ऑप्शंस में, यूज़र इंटरफेस, कीबोर्ड शॉर्टकट्स, and I am exporting. तो मैं इन कीबोर्ड शॉर्टकट्स को मेरी लाइब्रेरी जो है वहाँ सेव कर दूँगा। यस, ओके ओके। अब मैं 2019 बंद करूँगा और मेरे कंप्यूटर को रीस्टार्ट। अब रेविट 2020 स्टार्ट करूँगा। अब इस स्क्रीन पे मैं अभी ट्रायल स्टार्ट कर रहा हूँ। आई विल गो फॉर दिस। जी 30 डेज बाकी हैं अभी। अब मैंने सिंपली ऑप्शंस में जाऊंगा, गो टू यूज़र इंटरफेस, कीबोर्ड शॉर्टकट्स, और यहाँ से मैं इंपोर्ट करूँगा कीबोर्ड शॉर्टकट्स जो मैंने ऑलरेडी मेरी। अब इस जगह पे लाइब्रेरीज वगैरह नहीं है, तो व्हाट आई विल डू इज डेटा, I'll put it here. I'll put this also here so that मेरा काम फास्ट हो जाता है। यहाँ गया और ये मैंने ओपन कर दिया। I'm saying overwrite existing shortcuts setting. Okay. Okay. अब मेरा सारे शॉर्टकट्स यहाँ पे हैं। Now I can open template and just check it कि वो मेरे सॉफ्टवेयर जो मेरे शॉर्टकट्स हैं वो आ गए हैं या नहीं आ गए। So W is for what? Yes. RP for reference plane आ गया है, D for door, WN for window, so everything is working fine. अब इसमें नया क्या है वो मैं आपको बहुत जल्दी एक नए वीडियो में बताता हूँ। इसके अलावा मैं जो और भी चीज़ें कुछ करने वाला हूँ वो भी बता देता हूँ, जो मेरे 2-3 वीडियो में पहले भी बता चुका हूँ। यूज़र इंटरफेस में जाके मैं आर्किटेक्चर टूल्स में यूज़ करता हूँ, स्ट्रक्चर यूज़ करता हूँ, सिस्टम मुझे नहीं चाहिए, सिस्टम टैब मुझे नहीं चाहिए, सिस्टम टैब पाइपिंग मुझे नहीं चाहिए, ये मैं हटा देता हूँ। ठीक है, ये सारी चीज़ें मुझे लगेंगी। फिर मेरा फाइल लोकेशंस में लाइब्रेरी की जो मेरी पोजीशन है, मीट्रिक लाइब्रेरी, वो है मेरी डी ड्राइव के अंदर, जो मैंने अभी ये डाली थी। ये मैं इसको कर देता हूँ बाई डिफ़ॉल्ट मीट्रिक लाइब्रेरी, डिटेल लाइब्रेरी मेरी। अगेन ये यहाँ पे है डिटेल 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 का, ये मेरी डिफ़ॉल्ट लाइब्रेरी हो जाएगी। मुझे लोग फैमिली बोलना होगा तो बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। डिफ़ॉल्ट पार्ट जो है मेरा सी ड्राइव के अंदर लोकल प्रोजेक्ट्स फोल्डर जो है वो मेरा डिफ़ॉल्ट ये आ जाएगा। ठीक है,
बहुत सारे काम बहुत फास्ट हो जाएंगे। ये सारे छोटे छोटे कस्टमाइजेशन मैं कर लेता हूँ सॉफ्टवेयर में, सो दैट मुझे मेरा समय बचे काम करने से। ठीक है।